आप सभी को स्वागत करता हूँ डी सक्षम ब्लॉग में। आज आप सभी के लिए गया हूँ 15 इंची स्पीकर 800 वाट RMS पावर में 20 बाई 25 मैग्नेट में रहने वाला है। इम्पोर्टेंट स्पीकर रहने वाला है। ये अपने यहाँ का मैन्युफैक्चरिंग स्पीकर है। इसका फ्रंट लुक दिखाते हैं। तो गाइस ये अपनी पेपर क्वालिटी रहने वाली है। मॉइस्चराइजर पेपर कोन रहने वाली है। वाटर प्रूफ पेपर कोन है जी इसकी, मतलब थोड़ा बहुत पानी वानी चला जाए तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपकी पेपर कोन में। इसमें कोटिंग की गई है और ये अपना स्पाइडर है, सिलिकॉन स्पाइडर है। और इसमें 4 इंची अपनी वॉइस कॉल यूज़ की गई है, इन आउट वॉइस कॉल यूज़ की गई है। अपने यहाँ का ये असेंबल किया गया स्पीकर है। आप देख ही सकते हैं इसका लुक कैसा लुक है। ये अपने टर्मिनल है प्लस एंड माइनस। अपना ये 800 वाट RMS की पावर का है। तो इसकी टेस्टिंग दिखाते हैं। अगर अच्छा लगे इसका रिस्पॉन्स तो आप प्लीज़ ऑर्डर लिखवाइए और आप बताइए कैसा लगा इसका रिस्पॉन्स। आने वाली वीडियो में और भी स्पीकर आपको दिखवाएंगे। अपनी टेस्टिंग देख ली। टेस्टिंग में अपना एक बॉक्स बजा रहा था, ये तो खाली है। ये आप देख ही सकते हैं अंदर से। चलिए उठाकर दिखा देता हूँ। आप देख ही सकते हैं ये बॉक्स का प्रेशर, 2 स्पीकरों का प्रेशर कैसा है। अगर अच्छा लगा, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करो और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा।